हेलो दोस्तों, आप सभी लोगों को मेरा राम राम। और कैसे हैं आप लोग? ठंडियों के मौसम में, ठंडी का मौसम तो चल रहा है, तो आशा करते हूँ कि आप लोग भी बहुत अच्छे से हों, मस्त हों, खुश हों, स्वस्थ हों। तो आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ चाय की वीडियो। तो आप लोग सोचेंगे कि ये चाय कौन सी बहुत बड़ी चीज़ है। तो चाय फ्रेंड्स हमारी ये गुड़ की चाय, मसाला गुड़ की चाय है। तो स्पेशल तो बहुत ज़्यादा होती है। अगर आप लोग भी अगर एक बार ऐसे पी लेते हैं ना, तो शक्कर की चाय, चीनी की चाय तो आप लोग कभी नहीं बनाएंगे, इतना तो मैं गारंटी दूंगी। तो यहाँ पे हमारी गुड़ की चाय आप लोग देख सकते हैं कि कितनी बढ़िया बनी है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है फ्रेंड्स। और इसका मतलब गुड़ की चाय तो बहुत अच्छी होती भी है वैसे, लेकिन हम लोग बनाते हैं तो अक्सर फट जाता है ना। तो वही आज मैं आपको तरीका बताऊंगी जिससे आपका भी दूध की चाय जो है फटेगी नहीं। तो चलिए हम इसे बनाने के लिए चलते हैं। इसे बनाने के लिए हमने लिया है यहाँ पे 1 गिलास पानी। पानी हमने इसमें कम इसलिए लिया है क्योंकि हम इसमें दूध जो है ज़्यादा लेंगे। तो 1 गिलास पानी है तो हमारा इसमें 1.5 से 2 गिलास हम इसमें दूध लेंगे, तो इसीलिए पानी हमने कम डाला है। तो पानी हमारा जब तक गर्म हो रहा है तब तक हम इसका जो है मसाला तैयार कर लेंगे, क्योंकि हम मसाले की चाय बना रहे हैं। और चाय का आप लोग बोलेंगे कि मसाला कैसा होता है, तो फ्रेंड्स आप लोग भी एक बार ज़रूर बनाइएगा, आप लोग को भी बहुत मज़ा आएगा। और कमेंट करके आप हमें खुद बताएंगे कि आपको भी ये चाय की रेसिपी बहुत पसंद आई। तो इसके लिए हमने लिया है 2 अदरक का छोटा सा टुकड़ा, और अदरक को हमने अच्छे से धो लिया था। और इसके साथ हम लेंगे इसमें 2 लौंग, 1 इलायची और 1 दालचीनी का टुकड़ा। दालचीनी का टुकड़ा अगर आप चाहें तो आप इसको, अगर कूटना नहीं चाहते हैं तो आप इसको खड़ा भी डाल सकते हैं चाय में। तो यहाँ पे मैं मसाले तैयार कर रही हूँ, तो इन सबको डाल के अच्छे से कूट लूँगी। तो मसाला हमारा कूट कर तैयार हो गया है। तो यहाँ पे पानी आप देख सकते हैं कि पानी भी हमारा गर्म हो गया है। तो जो मसाला हमने तैयार किया है चाय के लिए ना, वो हम इसमें डाल देंगे, क्योंकि पानी हमारा उबाल आने वाला है। तो पानी हमारा देख सकते हैं कि एकदम अच्छे से मसाला जो है पक रहा है, और इसको हम चलाते रहेंगे। फ्रेंड्स चाय मतलब होता है ना कि चाय बनाना भी एक बहुत बड़ी कला होती है। अगर आपकी चाय, अगर अच्छी चाय मिल जाए ना, तो पी के पूरा मूड फ्रेश रहता है। तो ये देखिए मेरी बहुत मतलब कड़ी वाली चाय है ये। तो यहाँ पे मैंने बड़ा चम्मच भी है मेरा, तो उससे आधा चम्मच मैंने इसमें चाय पत्ती डाल दिया है। जब मसाला हमारा अच्छे से पक गया है 2 मिनट, तब हमने इसमें चाय पत्ती डाला है। और चाय पत्ती को भी डालने के बाद हम कम से कम इसे 2 से 3 मिनट इसको पकाएंगे पहले अच्छे से, ताकि हमारा मसाला चाय जो है एकदम बहुत अच्छे से पक जाए। स्टेप बाय स्टेप अगर आप ऐसे ही बनाएंगे ना, तो आपकी भी गुड़ की चाय जो है फ्रेंड्स इतना बढ़िया बनेगी ना कि आप कभी चीनी का फिर दोबारा चाय नहीं बनाएंगे। और इसे हम बार बार बीच बीच में इसको चलाते रहेंगे, ताकि हमारा सब जो है अच्छे से मिक्स हो जाए। तो कलर आप लोग देख सकते हैं कितना बढ़िया इसका कलर आ गया है। आप लोग भी एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा मेरे कहने पे गुड़ की चाय इसे बनाने के लिए। तो अब हमारा जो है चाय पत्ती मसाला सब पक के तैयार हो गया। तो इसमें मैंने 1 चुटकी, हम इसको बोल सकते हैं 1 चुटकी, हम इसमें डाल देंगे बेकिंग सोडा। बेकिंग सोडा जो मीठा सोडा होता है खाने वाला ना, वो हम डालेंगे इसमें। और इसको भी डाल के हम इसमें 2 मिनट इसको भी पकाएंगे, ताकि हमारा जो है सब स्टेप बाय स्टेप पकता जाए, ताकि उसमें फिर हम दूध डालें तो हमारा दूध भी अच्छे से पके इसमें। तो इसको भी डाल के हम 2 मिनट पहले इसको पका लेंगे। और अब हमने लिया है यहाँ पे गुड़, क्योंकि हम गुड़ की चाय बना रहे हैं ना, तो हमने यहाँ पे गुड़ लिया है। और अपने मीठे के अकॉर्डिंग हम इसमें गुड़ डाल देंगे, क्योंकि आपको लग रहा है कि 1 गिलास पानी है तो गुड़ बहुत ज़्यादा है, क्योंकि अभी हमें इसमें दूध भी डालना है। तो हमारा चाय देखिए कितना बढ़िया हो जाएगा। और गुड़ हम इसमें डाल देंगे। अगर आपको हल्का मीठा है तो आप कम डालिए, अगर ज़्यादा मीठा है तो आप ज़्यादा भी डाल सकते हैं। क्योंकि पहले भी फ्रेंड्स मेरी भी चाय मैं बहुत पहले बनाती थी ना, तो मेरे ससुराल वाल मतलब मेरी सास मुझे बताई, तो उससे मुझे इतना पसंद आया है चाय ना, कि मैं गुड़ की चाय ऐसे ही बनाती हूँ और बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो यहाँ पे गुड़ डाल के भी हम इसको अच्छे से पका लेंगे, 2 से 3 मिनट फिर पकाएंगे हम इसको। और इसको चलाते रहेंगे ताकि हमारा गुड़ जो है वो अच्छे से मिक्स हो जाए। और सर्दियों में तो ये चाय के कहने ही क्या है कि अगर ऐसा चाय मिल जाए तो फिर बहुत मज़ा आ जाता है। तो एक बार आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा गुड़ की ये वाली चाय। तो यहाँ पे 2 से 3 मिनट हम इसको फिर से पकाएंगे। 3 मिनट हमारा हो गया है। तो अब हम इसमें दूध डाल देंगे। तो दूध हमारा ठंडा दूध है फ्रेंड्स।
ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमने इसमें 1.5 गिलास जो है दूध डाला है, क्योंकि हमारा जब से हम पका रहे हैं ना दूध भी, पानी भी हमारा पक के लगभग आधा तो जल ही गया होगा पानी। तो अब यहाँ पे हम इसमें डाल देंगे 1.5 गिलास जो हमारा है दूध डाल देंगे। अब इसके बाद हमें इसको पकाना है कम से कम 5 से 6 मिनट। 5 से 6 मिनट मीडियम फ्लेम पे हम करके इसको पकाएंगे, ताकि अब हमारी चाय का जो है एकदम इसको कलर और चाय हमारी बन के एकदम टपरी वाली चाय जो है तैयार हो जाए। और इसको अब हमें यहाँ पे इसको हमें चलाते भी रहना है, तभी हमारी चाय का जो है कलर भी और अच्छे से आएगा और चाय भी बन के एकदम पक के अच्छे से तैयार होगी। कलछी से आप मिलाते रहेंगे ना तो ही हमारा मतलब चाय जो है अच्छे से तैयार होती है। और वैसे ही हम लोग कभी कभी बिजी होते हैं तो छोड़ देते हैं ना, तो चाय हमारा अपने आप ही बॉयल होता रहता है, पकता रहता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कितना इसका झाग आ गया, और झाग को हमें पूरा जो है ख़त्म करना है और मीडियम फ्लेम पे हम इसको पकाते रहेंगे। तो ये देखिए हमारा चाय का कलर अब आप लोग देख सकते हैं कितना बढ़िया कलर आ गया है पकते पकते। और जैसे टपरी की स्पेशल जो होती है, बहुत कई जगह की फेमस चाय होती है ना, तो वही चाय फ्रेंड्स ऐसे ही है। अगर आप गुड़ की जगह चीनी भी डालना चाहते हैं ना, तो आप चीनी की बनाना चाहते हैं तो आप चीनी भी इसमें डाल सकते हैं गुड़ की जगह पे। और जो सोडा हमने डालना है ना, तो उसका टेस्ट आपको बिल्कुल भी नहीं आने वाला है चाय में, और टेस्ट आपको पता ही नहीं चलेगा कि इसमें पड़ा क्या है और कैसे हमारी चाय जो है इतनी बढ़िया बनी है। सेम पूरा बहुत ही अच्छी चाय बनेगी आपकी। अगर गुड़ की चाय बना रहे हैं तो आप सोडा डालिएगा, अगर चीनी की बना रहे हैं तो आप सोडा मत डालिएगा। तो यहाँ पे आप कलर देख सकते हैं कि चाय हमारी कितनी गाढ़ी हो गई है। मैं तो जब भी बनाती हूँ गुड़ की चाय अपने लिए ऐसे ही बनाती हूँ फ्रेंड्स। मेरी बेटी जो है बना देती है, तो उसको भी सिखा रही हूँ, थोड़ा थोड़ा भी उसको समझ में आता है, तो अपने हिसाब से वो बनाते हैं। लेकिन मैं जब बनाती हूँ अपने लिए ना, तो मैं ऐसे ही चाय बनाती हूँ। मेरे यहाँ कोई अगर आता भी है ना, तो उसको भी बना कर देती हूँ, तो पी के एकदम खुश हो जाते हैं। अगर मेहमान भी कोई आ जाए तो आप उसको भी एक बार ज़रूर पिलाइएगा। देखिए तो हमारी चाय फ्रेंड्स बनके तैयार हो गई है, यहाँ पे एकदम पक गई है चाय। और इसके लिए मैंने कुल्हड़ लिया है, कुल्हड़ में ही मन कर रहा था मेरा आज पीने का, तो इसके लिए मैंने एक कुल्हड़ ले लिया और इसी में हम इसको छान लेंगे। तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। और अगर चैनल पे आप हमारे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, और कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा कि हमारा चाय कैसा लगा आप लोगों को, और मेरा सपोर्ट करते रहिएगा फ्रेंड्स। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।